First, I would like to thank Suresh Vasan uncle and the whole multilingual team, basically, to have this, to give us this kind of platform so that we can share our satsangs. And I feel super blessed because aaj 7th January hai, saal ka first 7th, and Guruji has chosen this date for me. And 7, I have a special connection with number 7 with Guruji. So I feel super, super blessed. स्टार्ट करती हूँ अपना सत्संग, बट बिफोर आई स्टार्ट माई सत्संग आई वुड लाइक टू गिव यू अ ब्रीफ, लिटिल ब्रीफ अबाउट माई लाइफ. आई मेट गुरु जी इन 2014 व्हेन आई केम टू नो अबाउट हिम. सो मैं थोड़ा सा उनसे पहले की लाइफ, जो उनसे मिलने से पहले की लाइफ अपना बताना चाहूंगी, सो दैट यू हैव एन आइडिया अबाउट वॉट माई कंडीशन वॉज, फाइनेंशियली, फिजिकली, इमोशनली, हेल्थ वाइज. So I was born in a very happy family. I have a twin sister, her name is Aarti, and a brother, his name is Mohit. I was born in a very happy family and we were doing fine. My father was in a private job. So when I was in class, me and my sister were in class 5, he started his business left his job and put his entire savings there. But somehow the business didn't work out for whatever reason. We were too small to understand about all this. Aur business nahi chala aur mere father ki sari savings wahan chali gayi. So much so that we became like almost zero. So me and my sister, we had to go to a government school. From a private school, we had to go to a government school. And itni buri halat ho gayi thi ki kai baar khane ke liye bhi paise nahi the. Matlab, I still remember, एक बार हमने अब डैडी को बोला, डैडी हम को रिक्शा में तब 2 रुपए लगते थे जब हम क्लास 5th में थे, तो डैडी को बोला, डैडी 2 रुपए दे दो, हमें रिक्शा पे जाना है. तो ही सेड नो, आई डोंट इवन हैव 2 रुपीज, यू हैव टू गो. सो वी वॉक्ड अराउंड लाइक 30 मिनट्स एवरी डे टू गो टू स्कूल एंड कम बैक. दिस वॉज द फाइनल फाइनेंशियल कंडीशन. और कई बार खाने के पैसे नहीं थे तो रिलेटिव्स हेल्प, मतलब so the financial condition was quite bad. So my father was waiting ki kab meri betiyan badi ho, thoda naukri kare aur family ko support ho. So you can imagine, from class 5 till class 12 we had a very bad financial period. And this is about the financial part. Now I'll tell you about my emotional part. I had a little bit of anxiety since childhood, because I think thoda family may be run karta hai in my mother's side, which I wasn't aware that time. So negative thoughts kafi rehte the, coupled with all this financial thing, wo thoda aur badh gaya. And majorly I had health anxiety, matlab kuch bhi, kisi ko bhi bimar dekhti thi to mujhe lagta tha ki mujhe wo bimari ho jayegi. So this was my emotional condition. And one more thing, yeah. And spiritually, I was connected to God. I believed in God. Pray to nahi karti thi, shayad itna mandir bhi nahi jati thi. But tab hum Mata Rani ko mante the, to Mata Rani ke bhajan sunke bahut acha lagta tha. So that is how, and the life went on. I turned 18, and then me and my sister started doing job. Family ko financially support karna shuru kiya. But because of all this turmoil of financial and, you know, working so early in life, it took a toll on my mental health, which I didn't realize I felt. Well, then I got married in 2002 to a very good family. Basically, hamari financial conditions pe bahut bahut achhi family mili Guruji ki kripa se. Tab to khair Guruji ko jante nahi the, but life was good. And then सब लोगों को, जैसे शादी के बाद काफी लोगों को ट्रबल्स होती हैं एडजस्ट करने में, मुझे भी हुई. एंड माय रिलेशनशिप वाज वेरी टर्बुलेंट. आई विल नॉट लाइक टू गो इनटू डिटेल्स, बट यस, इट वाज क्वाइट टर्बुलेंट. नाउ दिस वाज माय लाइफ बिफोर मीटिंग गुरुजी. नाउ मैं आपको 2014 पे लेके जाती हूँ कि मैं गुरुजी से कैसे मिली. बट फर्स्ट आई वुड लाइक टू थैंक माई सिस्टर आरती दीपक तनेजा एंड माई ब्रदर इन लॉ दीपक तनेजा, जिन्होंने हमें गुरुजी के बारे में बताया. और उन्होंने हमें क्यों बताया, बिकॉज मेरे फादर इन लॉ बहुत बीमार थे और उनको 4 स्टेज कैंसर डिटेक्ट हुआ था. तो डॉक्टर ने बोला कि अब देयर इज नो होप.
माय सिस्टर एंड माय ब्रदर इन लॉ दे टोल्ड अस कि हम किसी गुरुजी के यहाँ जाते हैं, आप वहां उनको लेकर जाइए या आप खुद जाइए एंड सीक ब्लेसिंग्स फ्रॉम हिम। तो पहले तो विश्वास नहीं हुआ, हमने बोला अच्छा जाएंगे जाएंगे जाएंगे। जाए जाए करने में हमने 1.5 महीना लगा दिया। तब तक मेरे फादर इन लॉ की तबीयत बहुत बिगड़ गई थी और डॉक्टर ने बोला था नाउ ही ओनली हैज 6 मंथ्स टू लिव। खैर एनी वे वी वेंट देयर इन मई 2014 और मुझे वहां जैसे ही मैंने पैर रखा आई फेल्ट अ श्रिल इन माई बॉडी। आई फेल्ट एज इफ यू नो देयर इज अ पावर विच इज बियॉन्ड माई कॉम्प्रीहेंशन। हम वहां गए और खैर जाने से पहले मेरे फैमिली बोल रही थी कि अपने फादर इन लॉ के लिए हम थोड़ा सा प्रसाद पैक करा लेंगे। तो वहां जाने से पहले गुरु जी के मंदिर जाने से पहले हमारी फैमिली डिस्कस कर रही थी कि गुरु जी का प्रसाद पैक कर लेते हैं, और उस टाइम पे प्रसाद इतना पैक नहीं होता था। तो माई सिस्टर सेड कि नहीं, आप वहां बोलना भी नहीं कि आपको प्रसाद चाहिए बिकॉज वहां पे आपको मना कर देंगे। तो आई थॉट ठीक है चलो मंदिर जाते हैं देखते हैं। तो जब हम मंदिर गए हमने गुरु जी के दर्शन किए एंड आई फेल दैट देयर इज अ पावर विच इज बियॉन्ड माई कॉम्प्रीहेंशन और मुझे उस पावर के साथ कनेक्ट करना है, बट कैसे कनेक्ट करना है ये समझ नहीं आ रहा था। मैं और मेरी बेटी थोड़ा अलग हो गए फैमिली से और जहाँ गुरु जी का झूला है हम वहां जाके खड़े हो गए। सडनली अ सेवादार अंकल केम टू अस एंड ही सेड आंटी आपने लंगर कर लिया? हमने बोला हाँ अंकल कर लिया। तो ही सेड आज लंगर थोड़ा ज्यादा बना है, आपको अगर किसी के लिए प्रसाद पैक कराना है तो आप करा लीजिए। एंड दैट टाइम आई डिडंट रियलाइज दैट आर माई प्रेयर वॉज आंसर्ड और यू नो वॉट वी वॉन्टेड वॉज आंसर। बट देन हमने गुरु जी का प्रसाद पैक कराया और अपने फादर इन लॉ के लिए ले गए। Then my father-in-law passed away within 1.5 months of my first visit to Guruji. और मुझे ये समझ में आया कि गुरुजी ने जो उनकी 6-8 months की सफरिंग थी, he reduced it to 1.5 months, and that is why he took him in his शरण। एक और बात बताना चाहूंगी कि के बाद हम लोग नहीं जा पाए because 6 months like because we were so गेटिंग यूज टू लिविंग विदाउट हिम। मीन वाइल मेरे हस्बैंड किसी पंडित जी के पास गए, तब तो इतना नहीं पता था गुरु जी की फॉलोइंग टीचिंग्स के बारे में, तो अपनी पत्री जनरली दिखाते रहते थे। तो एक बार मुझे भी लेके गए, मैं भी गई, मेरी पत्री नहीं है बट ही जस्ट लुक एट माई हैंड्स एंड ही टोल्ड माई गुरु जी एंड ही टोल्ड माई हस्बैंड ही सेड आपकी वाइफ सोचती बहुत है। मुझे समझ में नहीं आया वो क्यों ऐसे बोल रहे हैं बिकॉज एक्चुअली मैं बहुत सोचती थी इसे और बहुत नेगेटिव सोचती है, इसका ख्याल रखना। और मुझे समझ नहीं आया कि ऐसे क्यों बोल रहे हैं इसका ख्याल रखना, यू नो व्हाई इज ही सेइंग लाइक दैट। बट लिटिल डिड आई नो दैट व्हाट वाज इन स्टोर फॉर मी। आफ्टर 3-4 months वन ऑफ माई कुलीग्स वॉज बेस्ड इन बॉम्बे एंड शी वॉज जस्ट 46 years old, आई गॉट द न्यूज दैट शी हैज एक्सपायर्ड ड्यू टू हाई ब्लड प्रेशर। And that day, I don't know what had happened. I got so anxious that when I came back home, I immediately checked my blood pressure at home, and it was very, very high. I didn't knew at that time कि anxiety की वजह से आपका blood pressure बढ़ जाता है और आपको check नहीं करना चाहिए। मैंने check किया और मुझे ऐसा लगा कि oh my god, मेरा blood pressure तो बहुत और बहुत high आ रहा था। तो मुझे लगा कि अब तो मैं पक्का मर जाऊंगी। I am going to die the way she has died. I will also die. And I will not get into too much details of day to day what I felt, but the ultimate result was ki I went into a very, very bad shape. Itna bura ho gaya tha ki, you know, I was not able to function properly. Mujhe har cheez se dar lagta tha. Din mein 10-10 baar apna blood pressure check karte the. करती थी, डॉक्टर के पास भी गई। डॉक्टर ने बोला यू आर फाइन, यू जस्ट हैव टू रिलैक्स, बट आई कुडंट रिलैक्स। I went into deep anxiety and depression, not because of this incident, but because jo bhi, I think Guruji was starting to prepare me for whatever I had to go through after that. तो मैंने बहुत दुख हुआ, मतलब बहुत इतना मुश्किल हो गया था कि यू नो ऐसे लगता था बच्चे मर जाएंगे, मैं मर जाऊंगी। हम कहीं वेकेशन पे जाते थे तो ऐसा लगता था नाउ एवरीवन विल डाई। I was going to office, I wasn't able to concentrate, you know, every day was a challenge and it was such a bad challenge. मुझे लगता था कि मैं सुबह उठूं और शाम हो जाए, मतलब no one should wake me up or I should die like this. I don't want to suffer due to my health.
फिर गुरु जी के मंदिर जाना शुरू किया, और मेरी सिर्फ एक होप उस टाइम पे गुरु जी थे। इतना कनेक्शन नहीं था, इतना कुछ भी नहीं पता था, बस मैं गुरु जी का थोड़ा बहुत जितना उनके साथ कनेक्ट कर सकती थी करती रही। और गुरु जी के आगे जाके बहुत रोई, बहुत रोई। मैंने बोला गुरु जी, आई वॉज 38 एट दैट टाइम, मैं फिर गुरु जी मैं बहुत छोटी हूँ, मुझे अभी मरना नहीं है, मेरे बच्चे एक 10 साल का है और एक 5 साल का, मुझे इतनी जल्दी नहीं मरना है, मुझे अपने बच्चों का ख्याल रखना है। आई एम नॉट स्केयर्ड ऑफ मी, फॉर मी आई एम स्केयर्ड फॉर माई चिल्ड्रेन, हु विल टेक केयर ऑफ देम, यू नो हाउ विल दे बी ब्रॉट अप। तो बहुत रोई, मैंने बोला गुरु जी आप मुझे थोड़ा, जब तक मेरे बच्चे अपने लायक नहीं हो जाए एटलीस्ट तब तक ठीक रखो। आई थिंक दैट वॉज द फर्स्ट टाइम आई हैड आस्क गुरु जी अबाउट एनीथिंग फॉर माई हेल्थ। मैंने बोला गुरु जी मैं पूरी मेहनत करूंगी, मैं आपको बहुत परेशान नहीं करूंगी, आप मुझे बोलोगे अंजलि मंत्र जाप कर, मैं मंत्र जाप करूंगी, आप मुझे बोलोगे उठ के पूजा पाठ कर, 3 बजे अमृत वेला करना है वो कर, या एटलीस्ट गिव मी स्टार्ट गिविंग मी सम गाइडेंस, यू नो व्हाट टू डू। आई डोंट नो व्हाई गुरु जी वॉज लिसनिंग दैट टाइम, बट मेरे को और कोई होप समझ नहीं आ रहा था। एंड देन स्लोली स्लोली आई थिंक ही स्टार्टेड गिविंग मी गाइडेंस। मैंने थोड़ा बहुत वॉक करना शुरू किया, बिकॉज अर्लियर आई नेवर यूज टू वॉक, देयर वाज सो मच ऑफ स्ट्रेस इन माय लाइफ दैट आई नेवर यूज टू डू एनीथिंग, आई नेवर यूज टू टेक केयर ऑफ माय हेल्थ माय लाइफस्टाइल। मैंने थोड़ा बहुत वॉक करना शुरू किया, एंड देन समवन टोल्ड मी, आई यूज टू कॉल पीपल ऐसे कि मुझे बताओ मुझे क्या करना है, कैसे ठीक होते हैं, कैसे ठीक होते हैं बिना दवाई के, बिकॉज आई हैड गॉन टू द डॉक्टर एंड आई टोल्ड हिम कि मुझे एंग्जाइटी होती है और डिप्रेशन होता है। तो ही चेक मी, ही सेड नहीं आप ठीक हो, एंग्जाइटी आपको जनरलाइज है, तो आपको और कभी भी एंग्जाइटी हो आप अपने मुंह के अंदर पिल रखना और ठीक हो जाएगा। बट गुरुजी की बहुत बड़ी कृपा रही कि मेरे को पता नहीं कहाँ से उन्होंने ये विजडम दी या शक्ति दी कि नहीं मैं दवाई नहीं खाऊंगी, फर्स्ट आई वुड लाइक टू ट्राई वट एवर ऑल्टरनेटिव थेरेपीज आर अवेलेबल। आई यूज टू कॉल अ लॉट ऑफ पीपल, बताइए मुझे क्या करना है, कैसे ठीक होता है, आई यूज टू रीड अबाउट इट अ लॉट, और हालत बहुत बुरी थी। धीरे धीरे गुरु जी ने मुझे गाइड करना शुरू किया, मैंने आर्ट ऑफ लिविंग कोर्स किया, किसी ने बोला आप आर्ट ऑफ लिविंग कर लो तो मैंने आर्ट ऑफ लिविंग किया, किसी ने बोला आप बुद्धिस्ट चैंटिंग कर लो, किसी ने बोला मैंने बुद्धिस्ट चैंटिंग किया, किसी ने बोला आप योगा कर लो, मैंने योगा किया। तो ये कॉन्टिन्यूअस स्ट्रगल विद लाइफ चलता रहा काफी महीनों तक, और शायद मेरी फैमिली को भी मेरी कंडीशन का पता नहीं था, बिकॉज बियॉन्ड अ पॉइंट आप रोज रोकर उठ के क्या बोलोगे, आज मुझे एंग्जाइटी हो रही है, वो बोलेंगे अच्छा फिर हम क्या कर सकते हैं, मतलब डॉक्टर दवाई खा लो, मुझे दवाई खानी नहीं थी। फिर एनी विच वेज काफी टाइम तक ये चलता रहा, और बिकॉज मैं गुरु जी के बारे में जितना पढ़ रही थी मुझे उनसे उतना ज्यादा कनेक्शन फील हो रहा था, एंड आई हैव स्टार्टेड फीलिंग स्लाइटली बेटर। फिर एक दिन गुरु जी मेरी ड्रीम में आए, इट वॉज अबाउट 1 ईयर ऑफ माई सफरिंग विद मेंटल हेल्थ एंड इलनेस। आफ्टर 1 ईयर मैंने देखा मैं बहुत बीमार हूँ, और मेरी मदर और मेरी दादी जी मुझे बोल रही हैं चलो तुम्हें कहीं लेकर चलते हैं, इसे कहाँ जाना है, इसे एक गुरु जी है वो तुम्हें ठीक कर देंगे। तो मी अलॉन्ग विद माई मदर एंड माई दादी एंड माई फैमिली, आई सॉ दिस इज अ ड्रीम दर्शन दैट मैंने देखा एक मकान है और फर्स्ट फ्लोर पे गुरु जी बैठे हैं और उनके साथ 4-5 लोग बैठे हैं, और गुरु जी लाल चोले में बैठे हैं और बहुत यंग हैं और हवन कर रहे हैं। तो मैं गुरु जी को देख के ड्रीम में बहुत खुशी हुई कि अरे ये तो बहुत पावरफुल लग रहा है, ये तो मुझे पक्का ठीक कर देंगे, बट ही इज क्वाइट अनरीचेबल, हाउ विल आई रीच हिम। आई वॉज थिंकिंग अबाउट दिस इन माई ड्रीम, और गुरु जी की नजर मेरे पे पड़ी और गुरु जी मुझे देख के बहुत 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 खुश हुए, मतलब ही वॉज लाफिंग स्माइलिंग अ लॉट, लाइक लिटरली यू आई कुड मेक आउट इन द ड्रीम फ्रॉम हिज फेस दैट ही वॉज वेरी हैप्पी टू सी मी। फिर उन्होंने अपने जो संगत 4-5 बैठी थी उनको आंखों के इशारों से बोला दैट आई वॉन्ट टू मीट दिस गर्ल, डोंट लेट हर गो, ब्रिंग हर टू मी। फिर नेक्स्ट मैंने देखा कि गुरुजी सिंहासन पे बैठे हैं लाल चोले में, मैं पास में खड़ी हूँ, मेरी सिस्टर साइड में खड़ी है, तो सब में आई हैव अ ट्विन सिस्टर इफ आई टोल्ड यू अर्लियर। तो उन्होंने मेरी बहन को पहले बोला तू खड़ी क्यों है, तू बैठ जा, वो बैठ गई। फिर गुरुजी ने बहुत लविंगली, बहुत पास थी मैं उनके, नॉट इवन अ 1 हैंड डिस्टेंस, बहुत लविंगली उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, जैसे
किसी को हाउ डू यू से बहुत कंफर्ट और वॉर्म्थ के साथ हाथ पकड़ते हैं, तो वैसे हाथ पकड़ा और बोला की होया। और मैं पंजाबी बोलती नहीं हूँ, मैं हिंदी बोलती हूँ, बट उस दिन मैं पंजाबी में उनके सामने दहाड़े मार मार के रोई। और मैंने बोला गुरु जी मुझे बहुत घबराहट होती है, मैंने लगता है मैं मर जावांगी। और गुरु जी मुझे देख देख के दूर दूर से हंसने लगे और बोले और हंसने लगे, और ऐसे लगा कि क्या बातें कर रही है, स्टूपिड बातें कर रही है, यू डोंट नो व्हाट इज इन स्टोर फॉर यू लाइक दैट। और वो ड्रीम खत्म हो गया। सुबह मैं उठी तो मुझे बहुत ऐसे लगा दैट आई एम इन अ डिफरेंट वर्ल्ड। और उस टाइम तो इतना शायद समझ में लगा अब तो मैं हील हो गई, अब तो मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, अब तो गुरु जी मेरी ड्रीम में आ गए, अब मैं हील हो गई। बट डेफिनेटली इट वॉज अ बिग ब्लेसिंग, इट वॉज अ स्टार्टिंग ऑफ अ स्पिरिचुअल जर्नी विच आई रियलाइज नाउ। और बीच में फिर हमारे घर में फोटोज थी गुरु जी की, आफ्टर दैट ऑल द फोटोज स्टार्टेड, एक ही फोटो बार बार गिरती थी और वो उल्टा होके नहीं गिरती थी, वो सीधा होके गिरती थी और काफी दूर जाके गिरती थी। तो हमें समझ नहीं आ रहा था, इतना मुझे नहीं पता था गुरु जी के बारे में कि हाउ ही यू नो फोटो के गिरने का क्या सिग्निफिकेंस होता है। उनका स्वरूप नहीं टूटता था, बिल्कुल नहीं टूटता था, और ऐसे लगता था जैसे घर में देयर इज अ एनर्जी विच इज टेकिंग, व्हाट इज दिस हैपनिंग वी डोंट नो। और धीरे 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 करके इट वॉज अ लॉन्ग जर्नी बिकॉज बहुत सारे और सत्संग सुनाने हैं, तो बस यही बोलूंगी कि बिना किसी दवाई के, बिना किसी एलोपैथिक, बिना किसी आयुर्वेदिक, बिना किसी होम्योपैथिक दवाई के आई हैव कम आउट ऑफ एंग्जाइटी एंड टुडे आई एम सच अ चेंज्ड पर्सन ऑफ व्हाट आई वाज। एंग्जाइटी होती है कभी कभी बट नॉट लाइक दैट, मतलब आई डोंट आई थिंक आई एम 99.9% क्योर, 0.1 थोड़ा सा जो अनसर्टिनिटी रहती है आई थिंक, बट अदरवाइज आई एम फुली फाइन। एंड थैंक यू थैंक यू थैंक यू गुरु जी, दिस वॉज आपने जो मेरी लाइफ बचपन का जो गंध था अंदर मेरे अंदर एंशियसनेस और नेगेटिव थॉट्स का, वो अपनी कृपा से निकाल दिया। तो आई वुड लाइक टू अगेन बिकॉज देर आर सो मेनी सत्संग, सो दिस वॉज माई फर्स्ट सत्संग, एक अपनी हेल्थ का एक और शेयर करती हूँ, देन आई विल कम टू माई फैमिली मेंबर हेल्थ सत्संग। इन 2020 सेप्टेम्बर अक्टूबर में मुझे हार्ट में पैल्पिटेशंस होने लग गए, एंड आई डिडंट नो, मुझे समझ नहीं आया ये क्या हो रहा है। तो मैं गुरु जी का मंत्र जाप करती रहती थी और मुझे समझ नहीं आता था बिकॉज आई वॉज डूइंग फाइन अदरवाइज, ऐसा कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं था, बट हार्ट में पैल्पिटेशंस हो रहे थे काफी ज्यादा, फ्लटरिंग। फिर 15 नवंबर को मेरे बेटे का बर्थडे होता है, 15 नवंबर की रात को जब मैं सोई तो मुझे काफी मेरी तबीयत खराब हो गई। होल नाइट इट वॉज लाइक देयर समथिंग गोइंग टू हैपन, समथिंग गोइंग टू हैपन। मैंने अपनी फैमिली को, अपने हस्बैंड को इस बारे में नहीं बताया था, तो मैंने उनको बोला सुबह उठते मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैंने बोला मेरा बीपी चेक करो। ही सेड व्हाट हैपेंड, आई सेड नो आई एम नॉट फीलिंग वेल, आप मेरा बीपी चेक करो। और जैसे ही मैंने उन्होंने मेरा बीपी मशीन लगाया, इट वॉज माई अपर वॉज लाइक 200 और नीचे वाला भी 100 कुछ था, और हार्ट बीट तो इतनी तेज थी कि वो रिकॉर्ड ही नहीं कर पा रहा था। तो वी ही गॉट इन टू अ पैनिक मोड, ही सेड व्हाट हैज हैपेंड टू यू, आई सेड आई डोंट नो, बट मुझे इतना तकलीफ नहीं हो रहा था जितना वो मॉनिटर में दिखा रहा था। हम डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर को बोला, डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने बोला कि आप अपने सारे चेकअप कराइए, फुल बॉडी चेकअप, कि बीपी होने की वजह क्या है। हमने सारे चेकअप कराए, सारा चेकअप ठीक था, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं था, बट ऑब्वियसली ही हैड पुट मी इनटू अ बीपी मेडिसिन। बाय देन आई वाज टेकिंग बीपी मेडिसिन, और बिकॉज मैं मेडिसिन लेने में ज्यादा बिलीव नहीं करती, और मुझे समझ नहीं आया कि गुरु जी आपने ये मेरे साथ किया क्या, मतलब ऐसे अचानक क्या मुझे बीपी हो गया। अब तो मैं ठीक चल रही हूँ, मेरी स्ट्रेस भी नहीं है, एंग्जाइटी भी नहीं है, देयर इज नथिंग विच इज हैपनिंग। और मैंने गुरु जी को बोला गुरु जी क्या क्या कर दिया। फिर गुरु जी मेरी ड्रीम में आए, मैंने देखा उस टाइम कोविड का टाइम चल रहा था, तो मैंने देखा गुरु जी के मंदिर के बाहर बाहर जहाँ पार्किंग है वहां पे गुरु जी का सिंहासन है, गुरु जी वहां बैठे हुए हैं और लंबी लाइन लगी हुई है, और गुरु जी ने मास्क पहना हुआ है। और जब मैं लाइन के पास आई, उनके पास आई, तो उन्होंने मुझे ऐसे दूर से ब्लेस किया हाथ उठा के,
और मैं सुबह उठी, मुझे लगा गुरु जी ने मास्क क्यों पहना है, समझ नहीं आया, मतलब व्हाट वाज ही ट्राइंग टू शो मी। समझ बाद में आया जब जनवरी 2021 में मुझे कोविड हो गया, जो फर्स्ट फर्स्ट लहर आई थी कोविड की, मुझे कोविड हो गया। तब तक मैं ठीक थी, मुझे कोई ऐसा सिम्टम नहीं था, देर वॉज नो फीवर, नथिंग, देर वॉज हल्का बस खांसी जुकाम था, बट बिकॉज मेरा स्मेल और टेस्ट चला गया था तो दैट इज वाई आई गॉट टेस्टेड, और तब पता चला कि आई एम कोविड पॉजिटिव। उसके बाद मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला, ये लो ऑक्सीजन मीटर, इसे अपना ऑक्सीजन चेक कर लिया करो, इसे रोक के। बस मैंने वो ऑक्सीजन लगाया, ऑक्सीजन वॉज थ्रू आउट माई कोविड टाइम, लाइक 6-7 डेज जितने भी दिन रहा, बिल्कुल ठीक आ रहा था, 98-99। बट आई डोंट नो गुरु जी की क्या लीला थी कि मैं इतनी बुरी हालत हो गई, मैं एंग्जाइटी शॉट अप लाइक एनीथिंग, लाइक रूफ टॉप। मुझे ऐसे लगा अब तो मैं मर गई, मतलब एवरी 2 सेकेंड्स आई वॉज चेकिंग माई ऑक्सीमीटर, ऑक्सीमीटर ठीक था और हार्ट बीट वॉज लाइक, हार्ट बीट बहुत ज्यादा बढ़ गई, बीपी की मेडिसिन उन्होंने मेरी डबल कर दी डॉक्टर्स ने। आई डिडंट रियलाइज कि ये हो क्या रहा है, बिकॉज आप अकेले अंदर बैठे हो और आई थिंक आपके सबके सबसे वीक पॉइंट पे कोई भी बीमारी अटैक करती है, तो आई थिंक माई मेंटल हेल्थ वॉज माई वीक पॉइंट, और इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो गई कि मैं बहुत ज्यादा वीक हो गई। मैंने डॉक्टर को बोला कि ये क्या हो रहा है, सर मैडम एंग्जाइटी का कोई दवाई नहीं है, आपको थोड़े टाइम के लिए वो दवाई शांत कर देती है बट देर इज नो क्योर, आप या तो अपनी एंग्जाइटी की चीज ठीक कीजिए या आप हॉस्पिटल चले जाइए। एंड बिकॉज ऑफ ऑल दीज थिंग्स आई लॉस्ट अ लॉट ऑफ वेट, आई बिकेम वेरी वेरी ब्लैक। कि मैं अपनी जब मदर के पास गई तो फर्स्ट टाइम इन माई लाइफ माई मदर सॉ एंड शी क्राइड कि ये मेरी बेटी को हो क्या गया है। यू नो एवरी वन हु लुक्ड एट मी ही सेड, ये तुम्हें हुआ क्या है, आई सेड आई डोंट नो व्हाट हैज हैपेंड। और मैं इतनी ज्यादा वीक हो गई थी कि अगर मैं पेपर पे पकड़ के कुछ लिखती भी थी, माई हार्ट वुड बी लाइक धक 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 धक, मैं कार में बैठती थी तो भी धक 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 धक। और मैं गुरुजी से समझ ही नहीं आया, गुरुजी ये हुआ क्या, गुरुजी का मंदिर बंद था। देन आई टोल्ड माई हस्बैंड मुझे जी के मंदिर लेके चलो, उसने बोला मंदिर बंद होएगा, ऐसे कोई बात नहीं आप मुझे जी के मंदिर ले जाओ। आई वॉज सो वीक आई वॉजंट एबल टू इवन वॉक प्रॉपरली, तो मैं जी के मंदिर गई और फर्स्ट टाइम मैंने गुरु जी को बोला, गुरु जी आपने मुझे प्लीज इतना सफर मत कराओ, आपने मुझे मारना है मार दो, आपने मुझे हॉस्पिटल पहुंचाना है आप मुझे हॉस्पिटल पहुंचा दो, बट अब मैं अपना कोई बीपी, अपना कोई ऑक्सीमीटर कोई चेक नहीं करूंगी बिकॉज दैट इज नॉट इवन हेल्पिंग मी। आपको जो मंजूर है मेरे साथ कर दो, आई एम सरेंडरिंग टू यू एंड नाउ आई एम नॉट टेकिंग एनीथिंग। अगर मेरी हालत बहुत बुरी हो जाएगी तो ऑब्वियसली माई फैमिली विल टेक मी टू डॉक्टर, बट आई एम नॉट चेकिंग एनी पैरामीटर्स। एंड बिलीव यू मी, मैं वापस आई और मैंने बिल्कुल सब कुछ ही मशीनें वशीने सब घर अपने रूम से बाहर निकाल दी, और धीरे धीरे टू माई सरप्राइज आई स्टार्टेड रिकवरिंग, यू नो आई स्टार्टेड गेनिंग स्ट्रेंथ, बट स्टिल आई वॉज वेरी वीक। सो आई आस्क्ड गुरु जी, गुरु जी मैं बहुत वीक हूँ मैं क्या करूँ। फिर गुरु जी मेरी ड्रीम में आए, उन्होंने मुझे दो चीजें दिखाई ड्रीम में, एक गुड़ और एक स्प्राउट्स, जो मूंग दाल स्प्राउट्स होते हैं। सो सम आंटी वॉज गिविंग मी, सम बूढ़ी आंटी वॉज गिविंग मी दैट टू ईट। सो वेन आई वोक अप आई थॉट मे बी इट्स अ साइन फ्रॉम गुरु जी एंड स्टार्टेड हैविंग मूंग का स्प्राउट्स एंड गुड़ टूगेदर। एंड धीरे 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 करके आई स्टार्टेड रिगेनिंग माई स्ट्रेंथ एंड आई बिकेम ओके। एंड इट टुक मी अबाउट 1.5 और 2 years टू केम आउट ऑफ दैट वीकनेस और द मेंटल वीकनेस वट एवर आई हैड, बट गुरु जी हैड सेव्ड मी फ्रॉम दैट। और उसके थोड़े हफ्ते बाद जब ये मैं गुरु जी को सरेंडर किया, गुरु जी मेरी ड्रीम में आए, मैंने देखा मैं गुरु जी के पास बैठी हूँ, तो गुरु जी को जैसे ही माथा टेका उन्होंने बोला, आई थिंक ही सेड, आई डोंट रिमेम्बर क्लियरली, बट ही सेड कि एक औरत दे नाल ही घर चलता है, उन्हों कुछ हो जावे ते। तो मैंने बोला हाँ गुरु जी, तो ही सेड इसलिए तैनू बचा लिया, तो मे बी आई थिंक ही गेव मी अनदर लाइफ, ही गेव मी अनदर यू नो लीज ऑफ लाइफ विच आई एम ग्रेटली ग्रेटली थैंकफुल फॉर। सो
दिस इज माई सेकेंड सत्संग विद माई कोविड जर्नी एंड माई ब्लड प्रेशर, बट नाउ टच वुड बाय द ग्रेस ऑफ गुरु जी माई ब्लड प्रेशर इज एब्सोल्यूटली नॉर्मल. आई एम नॉट टेकिंग एनी मेडिसिन. धीरे धीरे करके उन्होंने मुझे योगा और नेचुरोपैथी से इंट्रोड्यूस कराया एंड आई स्टार्टेड फॉलोइंग दैट एंड नाउ आई एम कम्प्लीटली आउट ऑफ इवन द ब्लड प्रेशर मेडिसिन दैट आई वॉज टेकिंग फॉर अबाउट अ ईयर. तो थैंक यू गुरु जी फॉर दैट. थोड़े से अपना बेटी का सुनाना चाहूंगी. मेरी बेटी, उसका नाम अंशी है. तो कुछ साल पहले उसको बुखार हुआ और बिना किसी रीजन के बुखार हुआ. तो 4-5 दिन तक काफी हाई फीवर रहा. तो डॉक्टर ने बोला कि आप इसका ब्लड टेस्ट करा लो. हमें जब उसका ब्लड टेस्ट कराया तो ब्लड रिपोर्ट्स वर नॉट ओके. डॉक्टर्स ने बोला ब्लड रिपोर्ट्स आर नॉट गुड, आप इसका पूरा अल्ट्रासाउंड कराइए और ये सब कराइए. तो हमने बोला यार ये ऐसा क्या हो गया, मतलब अभी तो छोटी है, यंग है, शी वाज जस्ट लाइक 14-15 इयर्स. हम दूसरी डॉक्टर के पास गए, गायनी के पास. गायनी ने भी सारा चेकअप किया, उसने भी सारे टेस्ट कराया. शी सेड द रिपोर्ट इज नॉट गुड. आप उसने 6-7 और टेस्ट लिख के दे दिए. बट माई इनर वॉइस सेड नो नो, आई वॉन्ट टू ट्राई बिफोर माई डॉटर ऑल्सो गेट इन टू दैट एंग्जाइटी लूप. लेट मी वेट फॉर अनदर 15-20 डेज एंड लेट मी प्रे टू गुरु जी. मैंने गुरु जी को बहुत प्रे किया. ऐसे गुरु जी बेटी तो बहुत छोटी है, मतलब ऐसे अचानक क्या हो गया. फिर मी एंड माई हस्बैंड वेंट टू जी के मंदिर वन डे एंड लकीली वो जी के मंदिर खुला हुआ था. अंदर तो नहीं जाने देते हैं, बट एक सेवादार अंकल थे तो मैंने उनको बोला कि मेरी बेटी के लिए थोड़ा प्रसाद दे दीजिए. उन्होंने हमें 2 जल प्रसाद की बॉटल्स दी. काफी साल पहले की बात है. नाउ दे हैव बिकम लाइक वेरी रिजिड, नाउ दे डोंट गिव एंटरटेन. तो मैंने उनको बोला कि आप हमें थोड़ा प्रसाद दे दीजिए. वो 2 बॉटल्स भर के लाए. उन्होंने बोला एक घुट आप पी लीजिए, बाकी इसमें मैं जो गुरु जी का भोग प्रसाद है वो आपको डाल के देता हूँ और अपनी बेटी को पिला दीजिएगा. बोला ठीक है. और फिर अपना वही प्रसाद जो गुरु जी का भोग लगा हुआ जी के मंदिर का प्रसाद था वो मैंने अपनी डॉटर को पिलाया. और उसकी नेक्स्ट डे आया ना, एंड दैट टाइम आई वॉज वेरी रिलैक्स कि अब सब ठीक ही आएगा. एंड लकीली दैट टाइम आफ्टर अ फ्यू डेज वी गॉट द रिपोर्ट टेस्ट डन अगेन एंड एवरी थिंग वॉज एब्सोल्यूटली नॉर्मल विदाउट एनी प्रॉब्लम. सो थैंक यू गुरु जी फॉर ब्लेसिंग माई डॉटर ऑल्सो. एक और रिसेंट सत्संग सुनाती हूँ अपनी मॉम इन लॉ का. ये थोड़ा रिसेंटली है. गुरु जी मेरी ड्रीम में आए और मैंने देखा कि काफी टाइम बाद आए, अभी थोड़े टाइम पहले ही, कि मैं एक जगह बैठी हूँ सत्संग में, काफी पीछे बैठी हूँ और गुरु जी आ रहे हैं और पीछे उनकी संगत भागते भागते उनके साथ आ रही है जैसे उनको फॉलो करते थे. और गुरु जी केम स्ट्रेट इन साइड एंड ही केम स्ट्रेट टू मी. तो मैं एकदम डर गई कि गुरु जी मेरे पास एकदम क्यों आ गए. तो मैंने उनका हाथ ऐसे करके, मतलब कप करके उनको कैसे दिया कि शायद कुछ देंगे. तो ही सर नहीं नहीं झोली करो झोली करो. मुझे समझ नहीं आया, फिर भी मैंने हाथ ऐसे कप कर लिया. ही सर नो झोली करो. मैंने अपनी झोली उनके फैलाई और उन्होंने एक नारियल मुझे उसके अंदर डाल के दिया और वो ड्रीम खत्म हो गया. एंड व्हेन आई वोक अप आई सेड गुरु जी क्यों ड्रीम में आए ऐसे, मतलब क्या सिग्निफिकेंस है इसका, समझ नहीं आया. उस दिन के बाद मेरी मदर इन लॉ को थोड़ा स्टमक में प्रॉब्लम था तो उनका काफी इन्फेक्शन बढ़ गया और उनको हॉस्पिटलाइज कराना पड़ा. समझ ही नहीं आया कि हुआ क्या. सारे टेस्ट कराए, ऑल द टेस्ट वर फाइन, बट देन हर स्टमक इन्फेक्शन वॉज, शी वॉज वेरी इल. शी वॉज लाइक फॉर 7-8 डेज शी वॉज इन हॉस्पिटल. बीच में इसी दौरान जब वो हॉस्पिटल में थी मैं बड़े मंदिर गई और एक बहुत ही सरप्राइजिंग इंसिडेंट हुआ मेरे साथ में. तब सिंगल प्लेट्स दे रहे थे उस टाइम पे, सिंगल प्लेट्स फॉर लंगर. तो फर्स्ट फ्लोर पे मैं जाके बैठी और मैं लंगर कर रही थी और वो फर्स्ट फ्लोर का हॉल पूरा भरा हुआ था. आई वॉज ईटिंग एट अ नॉर्मल स्पीड. मुझे ऐसे नहीं लग रहा था कि मैं बहुत धीरे खा रही हूँ और मैं बहुत फास्ट भी नहीं खा रही थी. आई वॉज ईटिंग जैसे सब लोग खा रहे हैं. और धीरे धीरे मैंने देखा कि मेरे से जो पहले आए थे वो भी सब अपना लंगर खत्म करके चले गए, जो बाद में आए थे वो भी अपना लंगर खत्म करके चले गए, बट मेरा लंगर खत्म ही नहीं हो रहा था. आई वॉजंट वेरी श्योर वॉट इज हैपनिंग. आई थॉट मे बी मैं बहुत धीरे खा रही हूँ और इतना ज्यादा हो गया कि
सेवादार अंकल स्टार्टेड लुकिंग एट मी आफ्टर 10 मिनट्स की वाई शी आई वॉज द ओनली वन ऑन द फर्स्ट फ्लोर के एक सेक्शन में. तो सेवादार अंकल आए मेरे पास में और बोले, आर यू ऑल राइट? आई सेड हाँ. तो और वो देखते रहे, बट आई डोंट नो दैट लंगर वॉज नॉट, वो खत्म ही नहीं हो रहा था. मैं खाई जा रही हूँ वो खत्म नहीं हो रहा है, मैं खाई जा रही हूँ वो खत्म नहीं हो रहा है. एटलीस्ट फॉर आफ्टर द हॉल गॉट एम्प्टी एटलीस्ट फॉर 15-20 मिनट्स आई सैट देयर. और मुझे गुरु जी की लीला समझ में नहीं आई, बट आई थिंक उन्होंने कुछ मेरी मदर इन लॉ के हिस्से का मुझे खिला कर, एंड देन शी गॉट आउट ऑफ द हॉस्पिटल विदाउट एनी मेजर प्रॉब्लम. डॉक्टर्स वर सस्पेक्टिंग सम सीलिया डिजीज बट इट वॉजन देयर. सो नाउ शी इज परफेक्टली फाइन. अब आई डोंट नो गुरु जी ने कैसे किया क्या किया, बट देर वॉज अ कनेक्शन बिटवीन दिस सत्संग एंड माई मॉम्स मॉम इन लॉज हेल्थ. सो थैंक यू गुरु जी फॉर दैट. थोड़ा सा बेटर सत्संग, थोड़े से हैप्पी सत्संग सुनाती हूँ, फिर आई कम टू द मेजर सत्संग. गुरु जी हैज गिवन मी एवरी थिंग दैट आई हैव ऑल, बिकॉज यू नो, बिकॉज आई हैव टोल्ड अर्लियर कि मुझे इतनी फाइनेंशियल स्ट्रगल देखी थी. गुरु जी हैज गिवन अस सो मच दैट इज अनइमेजिनेबल. You know, he has fulfilled all my deep-rooted desires, even for smallest of the things. मतलब ऐसी लाइफ तो मैंने कभी सपने में, सपना भी नहीं, सपना इज ऑल्सो अ बिगर थिंग. आई हैड नेवर इमेजिन दैट आई वुड लाइव अ लाइफ लाइक दैट, वॉट ही हैज गिवन मी टूडे. यू नो इतना, मतलब आई डोंट वॉन्ट टू बोस्ट अबाउट माई फाइनेंशियल कंडीशन, बट इट इज लाइक अनइमेजिनेबल फॉर अ गर्ल हु हैज नो नथिंग टू ईट ऑल्सो एट टाइम. सो इट इज लाइक अनइमेजिनेबल. मेरे हस्बेंड का जॉब उन्होंने इतनी बार अच्छा किया, इतनी बार अच्छा किया. माई हस्बेंड हैड अ लॉट ऑफ ट्रबल इन हिज प्रीवियस जॉब, बट नाउ ही इज प्रिटी सेटल्ड एंड ही इज द मोस्ट सॉट आफ्टर, यू नो, इन हिज इंडस्ट्री इज द मोस्ट सॉट आफ्टर इंडिविजुअल. तो गुरु जी हैज ब्लेस्ड अस फाइनेंशियली एंड ही हैज गिवन अस फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ऑल्सो. एक होता है कि आपको पैसा देते हैं, एक आपको पैसा खर्च करने की ताकत भी देते हैं. तो मेरे पास दोनों नहीं थी पहले, ना पैसा बहुत था ना पैसा खर्च करने की ताकत थी. बट नाउ गुरु जी हैज गिवन अस एवरी थिंग दैट आई हैव एवर ड्रीम्ड ऑफ. सो थैंक यू गुरु जी, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच. एक इंटरनेशनल ट्रिप्स का बताऊंगी कि कैसे गुरु जी हमारे को इतना, उन्होंने मेरी छोटी से छोटी विश फुलफिल की है. मैं शुरू से ही हांगकांग जाना चाहती थी कुछ साल पहले, और उसके लिए मैंने एक फंड भी बनाया था. तो एवरी टाइम माई सैलरी वुड कम, आई वुड कीप्स, यू नो, जमा करो सम अमाउंट कि हम हांगकांग जाएंगे, हांगकांग जाएंगे. बट वो कभी बनता नहीं था, बिकॉज यू नो गोइंग विद द फैमिली वुड मीन स्पेंडिंग 8 to 10 lakhs इन वन गो. मुझे लगता था कब जाएंगे गुरु जी. एंड इमेजिन गुरु जी से जुड़ने के बाद जो हमारी ऑफिस की फर्स्ट कॉन्फ्रेंस हुई, दैट वॉज इन हांगकॉन्ग. तो तब इतना कनेक्शन नहीं था, तो हमें लगा गुरु जी ये सब थोड़ा करते हैं, मतलब गुरु जी तो बड़ी बड़ी चीजें ठीक करते हैं, ऐसे ट्रिप्स थोड़ी ना कराते हैं. बट डेफिनेटली उन्होंने ही, अब लगता है कि हाँ उन्होंने ही हमारा ट्रिप अरेंज कराया. सो आई कॉल माई फैमिली ऑल्सो टू हांगकॉन्ग, एंड देन ही अगेन मेड इट पॉसिबल फॉर लंडन ऑल्सो. मेरा बचपन से ड्रीम था कि मैं लंडन जाऊँ. तो मुझे लगता था इस लाइफ टाइम में मैं कभी लंडन तो नहीं जा पाऊंगी, बिकॉज इट इज सच एन एक्सपेंसिव लोकेशन. बट बाई गुरु जीज ग्रेस फिर मेरे हस्बेंड का ऑफिस ट्रिप बना लंडन, एंड ही कॉल्ड ऑल ऑफ द फैमिली देयर. सो उन्होंने, कहने का मतलब यह है कि गुरु जी ने मेरी जितनी भी, वट एवर आई हैड सफर्ड इन माई अर्ली चाइल्डहुड डेज, वट एवर हैव नेवर ड्रीम्ड ऑफ, ही फिनिश्ड इट लाइक दिस, ही कंप्लीटेड ऑल माई डिजायर्स लाइक दिस. सो थैंक यू गुरु जी, थैंक यू सो मच.